Rode here on the bus, now you're one of us. It was magic hour. हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट चौधरी अमर सिंह। आज हमारे पास एक लैपटॉप आया है आसूस का। इसके अंदर हमें एसएसडी इंस्टॉल करनी है। ये लैपटॉप में थोड़ा सा लैगिंग का, हैंगिंग का इशू आ रहा है, कस्टमर फेस कर रहा है। तो इसमें हम आज हार्ड डिस्क के साथ में एसएसडी इंस्टॉल करने वाले हैं। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए हमारे साथ में। लैपटॉप को शट डाउन कर लेते हैं हम। स्क्रू ड्राइवर की मदद से जैसे पहले हमने खोल लिया है स्क्रू। इसके कनेक्शन हटा लेंगे हम माउस पैड के, कीबोर्ड के। ये हमारा लैपटॉप खुल चुका है। अब आप इसमें देख सकते हैं NVMe का स्लॉट नहीं है, तो इसके अंदर हमें एक एक्सटर्नल केडी लगा के हार्ड डिस्क के साथ में हम विंडो इंस्टॉल करेंगे। हार्ड डिस्क को हटा लेते हैं। मेन स्लॉट पर हमेशा आपको याद रखना है, मेन स्लॉट पे हमेशा SSD को ही इंस्टॉल करना है आपको, जिसे आप C ड्राइव बनाना चाहते हैं, जिसे इसमें हम विंडो इंस्टॉल करेंगे, वो हमारी मेन स्लॉट पर रहनी चाहिए। इस SSD की केसिंग को हम हटा लेंगे, हार्ड डिस्क की केसिंग को। ये स्क्रू हमने खोल लिए हैं और ये हम अपना और हम SSD लेंगे। सिम्ट्रॉनिक्स की SSD है, SATA SSD। अनबॉक्सिंग कर लेंगे इसकी। अब इस केसिंग में हम इसे SSD को फिट कर लेंगे और स्क्रू की मदद से इसे साइड बैठा लेंगे। ये हमारी SSD फिट हो गई है केसिंग में। मदरबोर्ड पे से सेट कर लेंगे और SSDs पहले की तरह पैक कर देंगे। कनेक्शन लगा देंगे। और अब मेन समस्या जो आती है, कई बार हम अपने आप करने लगते हैं केडी को लगाने के लिए, समझ में नहीं आता है कस्टमर को कि किस तरीके से लगानी है, व्यूअर्स को समझ में नहीं आता है। तो ये हमने DVD यहाँ से पुल्ड आउट कर लिया है स्क्रू खोल के, और इसकी जगह हम इस केडी को यूज़ करेंगे। इसके अंदर हमारी हार्ड डिस्क इंस्टॉल होगी। इसका हम आगे से ये कवर खोल लेंगे।
हमने खोल लिया है। DVD की अनबॉक्सिंग करेंगे। इसके अंदर हमें स्क्रू दिए जाते हैं 4। इसके अंदर हम अपनी ये हार्ड डिस्क इस तरीके से फिट कर लेंगे SATA कनेक्टर्स में, और पीछे से स्क्रू की मदद से इसे फिक्स कर लेंगे। हमें स्क्रू दिए हुए हैं। इसका पीछे से लॉक भी हम खोल लेंगे DVD राइटर में से। और इस केडी में हम लगा लेंगे। इससे हमारी केडी पूरी तरीके से फिक्स हो जाएगी। और फिर इसमें केडी में हम इसका कवर बेजल फिक्स कर लेंगे इस तरीके से। ये हमारी केडी बिल्कुल फिक्स हो चुकी है। इसमें इसका स्क्रू लगा लेंगे हम। अब आप फ्रेंड देख सकते हैं हमारी SSD भी यहाँ पे इंस्टॉल हो चुकी है और हार्ड डिस्क भी इंस्टॉल हो चुकी है। और इसका टच पैड हम बंद कर लेंगे। अब वैसे ही पूर्ण तरीके से इसके कीबोर्ड के कनेक्शन लगा लेंगे। ये हमारा कीबोर्ड का कनेक्शन लग गया है और टच पैड का कनेक्शन लग गया है। Now friends, it's time to install Windows in this PC। BIOS हम खोल लेंगे। सबसे पहले हमको चेक करनी है कि हमारी हार्ड डिस्क और SSD दोनों शो कर रही हैं या नहीं कर रही। SATA कॉन्फ़िगरेशन में जाके हम एक बार अपना चेक कर लेंगे। Here you can see Simtronics 2.5 inch SATA SSD is here and HGST 1 TB SSD is also here। अब आपको इसे बूट करा लेना है। बैक जाएंगे, बूट ऑप्शन में फर्स्ट बूट हम पेन ड्राइव को सिलेक्ट कर लेंगे और सेटिंग सेव कर देंगे। Windows 10 इंस्टॉल करेंगे अब हम। और ये हमारी विंडोज़ इंस्टॉल होनी स्टार्ट हो चुकी है। Also type with another keyboard like. Now let's get you connected to a network. That. Just so you know. Type what you want to name your account. कंप्यूटर का नाम मेंशन कर लेंगे। Okay. Now type a These are the settings. Hey, look, that's me. Cortan. Almost done now. We just need to get a few more things polished up for you, and Windows will be all yours. Looking forward to helping out. और ये फ्रेंड्स हमारी विंडोज़ इंस्टॉल हो चुकी है। आप देख सकते हैं ये हमारी C ड्राइव है जो कि 256 GB की है। बाकी हमारी ये हार्ड डिस्क में C ड्राइव थी जो कि हमने फॉर्मेट कर दी थी, और ये रहा हमारा डाटा।
वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।